सभी को मेरा नमस्कार। सबसे पहले तो मैं भाई साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने हमारे आइसर की 6028 सीएनजी गाड़ियां एक नहीं मार्केट में दो उतारी हैं। मैं बहुत ही तहे दिल से इनको शुभकामनाएं देना चाहता हूं। जो मार्केट के इतिहास में सीएनजी का खजाना आ चुका है और ये सीएनजी का खजाना रोड पर जाने के लिए बेताब हो चुका है। भाई साहब ने दो गाड़ियां ली हैं। ये आइसर की 28,000 GVW में 5.7 लीटर इंजन के साथ में सीएनजी गाड़ी मार्केट में उतारी है। 1020 के इसके टायर हैं। हम शुभकामनाएं देते हैं भाई साहब को। बहुत